नासा ने रिसेंटली हब्बल टेलीस्कोप की मदद से 655 लाइट ईयर दूर हेलिक्स नेबुला से आने वाली फ्रीक्वेंसी को रिकॉर्ड किया और उसे सोनिफिकेशन की मदद से सुनने लायक बनाया। उस साउंड को सुन के सब चौंक गए। वो साउंड इफेक्ट ये था। पर इससे भी इंटरेस्टिंग बात तो यह है कि उन्हें 7000 लाइट ईयर दूर पिलर्स ऑफ क्रिएशन नेबुला के फ्रीक्वेंसी डेटा से मिली।